पुलिस हेडक्वार्टर्स में मुश्तबा हालत में लाश। अंबरपेट पुलिस हेडक्वार्टर्स में हेड कांस्टेबल ख्वाजा मोइनुद्दीन की लाश मुश्तबा हालत में दस्तयाब हुई। जराये के मुताबिक ख्वाजा मोइनुद्दीन पर इत्तेफाकी गोली चलने से हलाक हो गए, लेकिन पुलिस मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात कर रही है। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस के आला ओहदेदारों ने दवाखाना पहुंचकर मुकम्मिल तफसीलात हासिल की। हेड कांस्टेबल का ताल्लुक नलगुंडे से बताया गया है।